सात दफा दाबी नहीं सरकार पाखे आगु बहुत बार सरकार पाखे दाबी करूँ पूरण होनी सरकार को देखु से जिते जहाँ पैसा तांको निजर केमती दल जितब लक्ष लक्ष टा कोटी कोटी टाँग खर्च कर आम मिनी ट्रक मालिक मैंने अक्लांत परिश्रम करुँच ये गोटे प्रकार आम मिनी ट्रक एभली गोटे गाड़ी से आज पनीपरिया मेडिसिन किंवा माछ मांस जेकोसी खाद्य सामग्री आम गाड़ी ना चलबनी कि इलेक्शन टाइम बन्या बात्या सब आम मिनी ट्रक गोटे एमती गाड़ी सब दरकार हुए कि सरकार को सब सेवा करी आसु जिते बन्या बात्या हो कि इलेक्शन समय हो कि कोविड जो गला मेडिसिन समस्त बंद होगा सत्ते आमर गाड़ी चलला जदि ड्राइवर नथे भी आम जो मैंने गाड़ी ड्राइविंग शिखी से मैंने भी गाड़ी चलैक गले मुख्य दाबी बर्तमान रोची आमको प्रथम गोटे पार्किंग प्लेस मिलनी स्मार्ट सिटी होगा पार्किंग प्लेस गोटे मिलनी आम चाहूँ 6 वर्ष होगा सरकार पछरे गोड़ेचु सरकार जदि आम गोटे नोटिस करदे बीएमसी कमिशनर आमको जगह एपर्यंत देना मालिक आमर कटक भुवनेश्वर भितर अच्छा प्राय 4000 रु 5000 गाड़ी मालिक गाड़ी संख्या प्राय 20,000 अच्छी दाबी आम जो दाबी रखीचु जदि पूरण न हो कटक भुवनेश्वर संघ था आज निखिल ओडिशा 30टा जिला को नहीं आम संघ तैयारी करूँ 30टा जिलार आज 20,000 गाड़ी मालिक अच्छा जदि आमको संघ को साहाय्य न करती जहाँ दाबी आम मागिचु से दाबी पूरण न हुए ताहले 30टा जिला इलेक्शन पूर्व सबू गाड़ी ड्राइवर मान कहीदेबू स्टेरिंग साइड कि घर को पलैबे आम इलेक्शन गाड़ी दौनी आम मिनी ट्रक बंद हेले सरकार जानवे पब्लिक जानवे आम केते जा समस्त असुविधा अनुभव करें से दाबी गुड़ा रहा गोटे